हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं मेघराज और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं दोस्तों एक टॉपिक के ऊपर। इस टॉपिक में हम आपको बताएंगे कि आपके फोन का जो कॉलर होता है यानी डायलर होता है जिस पर आपकी किसी प्रकार की कॉल्स आती है, उस कॉल्स में रिंगटोन की जगह पर, ऑडियो रिंगटोन की जगह पर आप किस प्रकार वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपनी वीडियो रिंगटोन किस प्रकार लगाएंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आप कंप्लीटली वॉच जरूर करें। आज की इस वीडियो में जो ट्रिक मैं आपको समझाऊंगा ये ट्रिक आपके लिए बहुत यूजफुल एंड हेल्पफुल रहेगी। तो दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीटली वॉच जरूर करें। किसी भी प्रकार की क्वेरीज के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो कि किस प्रकार हम अपने मोबाइल में वीडियो कॉल, जो कि वीडियो कॉल रिंगटोन लगाएंगे, ऑडियो कॉलर रिंगटोन की जगह पर हम वीडियो कॉलर रिंगटोन किस प्रकार लगाएंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आप जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि किस प्रकार हम अपने मोबाइल पर यानी आपके मोबाइल के अंदर जो ऑडियो कॉलिंग होती है यानी आप ऑडियो रिंगटोन होती है तो आप उस रिंगटोन को वीडियो में किस प्रकार कन्वर्ट करेंगे। जब भी आप किसी के पास फ़ोन लगाएंगे तो आपको नीचे एक वीडियो में आपकी वीडियोस चलेगी, आपके पास किसी की भी इनकमिंग कॉल आएगी यानी कोई व्यक्ति आपके पास फ़ोन लगाता है उस समय भी आपके फ़ोन में रिंगटोन्स बजेगी। तो दोस्तों आप वीडियो रिंगटोन किस प्रकार लगाएंगे तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। दोस्तों वीडियो रिंगटोन लगाने का पूरा प्रोसेस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। किसी भी कारणवश अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों इस एप्लीकेशन को आप डिस्क्रिप्शन की लिंक को फॉलो करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसी के साथ इस एप्लीकेशन का जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ, इस एप्लीकेशन को आप डायरेक्टली प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों एप्लीकेशन का सबसे पहले शुरू करते हैं। ये वाली एप्लीकेशन है दोस्तों आपको कुछ इस एप्लीकेशन इस टाइप से दिखाई देगी। अब आपको इसमें क्या करना है कि आपको आपके इनकमिंग कॉल्स में यानी आपका देखिए यहाँ सेटिंग में जाएंगे आपको, तो आप आउटगोइंग कॉल्स में भी रिंगटोन लगा सकते हैं, इनकमिंग कॉल्स में भी आप रिंगटोन लगा सकते हैं। जिस भी कॉल्स में आपको रिंगटोन लगानी है यानी आउटगोइंग में भी लगानी है और इनकमिंग में लगानी है तो आप लगा सकते हैं। जैसे कि हमें इसमें लगाना दोस्तों हमें वीडियो आउटगोइंग कॉल्स में लगाने, देखिए ऊपर ऊपर शो हो रहा है दोस्तों वी सेट वी आउटगोइंग वीडियो कॉल्स रिंगटोन। तो हमें आउटगोइंग कॉल्स में लगानी है। अगर हम किसी के पास कॉल लगाते हैं तो उसमें नीचे हमारी जो कि नेम आना चाहिए यानी हमारे हिसाब से उसमें शो होना चाहिए। तो उसके लिए आप आपकी एक रिंगटोन लगा सकते हैं कोई सी भी। तो दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पर अपने कोई सी भी एक रिंगटोन को सेट कर लेता हूँ। दोस्तों इस पे गया हूँ मैं कोई सी भी अपनी रिंगटोन सेट कर लेता हूँ। अगर मैं ये वाली करता हूँ तो ये वाली कर लेता हूँ। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगी? तो ये वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी हो तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को तो ये वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी हो और यहाँ से ये वीडियो अगर आपको और यहाँ से इसे सेव कर दिया। अब मेरी आउटगोइंग कॉल्स तो मैंने सेट कर दी, लेकिन इनकमिंग कॉल्स कोई व्यक्ति अगर मेरे पास कॉल लगाता है तो उस समय क्या वीडियो आनी चाहिए। वेलकम दोस्तों, मैं इस पे गया दोस्तों। इसी के बाद में आपको यहाँ से आपके कोई सी भी कॉल्स को आप सेट करेंगे यानी आपके मोबाइल में जो भी आप सेट करना चाहते हैं वो सेट कर सकते हैं। सेट करने के लिए अगर आपको मैं जैसे करता हूँ क्लिक, यहाँ पर मैं चाहता हूँ मैं टिकटॉक की वीडियोस लगा देता हूँ, ये वाली वीडियोस। वेलकम दोस्तों, मैं हूं मेघराज। अगर मैं टिकटॉक की चाहूँ तो ये भी लगा सकता हूँ, फिर भी मुझे वेलकम दोस्तों, मैं हूं मेघराज। वेलकम दोस्तों, मैं हूं मेघराज और आज मैं आपके सामने एक स्मार्टफोन का रिव्यू लेकर आया हूं। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद वेलकम दोस्तों, मैं हूं मेघराज और कंफर्मेशन के साथ ही हमारी इनकमिंग और आउटगोइंग कॉल्स डन हो चुकी है। अब इसी के साथ दोस्तों अगर आपके पास किसी पर्सन का कॉल आएगा, जैसे मैं इस पर कॉल लाता हूं, अगर हमारे पास किसी का कॉल आता है तो कॉल पर वीडियो कॉलिंग किस प्रकार शो होती है वो मैं आपको बताता हूं। तो चलिए मैं दूसरे वाले फोन से कॉल लगवाता हूं। तो देखिए जैसे कि दोस्तों मेरे पास किसी का कॉल आता है। वेलकम दोस्तों, मैं हूं मेघराज। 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 तो दोस्तों इस प्रकार हमारे पास किसी का कॉल आया था।
उस कॉल में जैसे कि हमने पिकअप नहीं करा, उसको काट दिया है दोस्तों। तो इस प्रकार आपके फ़ोन में भी अगर किसी का कॉल आता है, जैसे कोई भी आपके पास कॉल करता है, तो उस कॉल में आपकी वीडियो कुछ इस टाइप से शो होगी। दोस्तों मैंने ये वीडियो केवल एक एजुकेशन बेस पे मैंने अपनी वीडियो लगाई। आप किसी गाने की वीडियो लगाएंगे तो आपका गाने की वीडियो भी कुछ इस टाइप से शो होगी दोस्तों। वैसे जैसे कि मैंने आपको समझाने के तौर पर अपनी वीडियो लगाई थी, लेकिन आप गाने की वीडियो लगाना चाहते हैं, आपका खुद का गाना या फिर आप किसी भी प्रकार की वीडियोस आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों गाने की वीडियोस लगाने के साथ आप वहां से सेट कर देंगे। सेट करने के बाद आपकी वीडियोस जब प्ले होने लग जाएगी, वीडियोस आपकी जैसे प्ले होने लग जाती है तो आप आपके हिसाब से अपनी वीडियोस सेट कर पाएंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जो इन्फॉर्मेशन आपको समझाई है कि आप अपने फ़ोन में किस प्रकार से आप किसी भी गाने की वीडियो रिंगटोन को सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आपको किसी भी प्रकार की क्वेरीज के लिए आप हमें कमेंट जरूर करें। थैंक यू वॉचिंग इन दिस वीडियो। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है फ्रेंड्स, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साइड में दिख रहे दोनों वीडियोस को आप जरूर वॉच करें। किसी भी प्रकार की क्वेरीज के लिए आप हमें कमेंट जरूर करें। आपके कमेंट के हम वेट करेंगे और आपके कमेंट के ऊपर हम वीडियोस बनाकर आपको जरूर बताएंगे। ऐसे ही नई से नई वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को डेली विजिट जरूर करें। हमारे चैनल पर दोनों टाइम वीडियोस अपलोड होती है, सवेरा एंड शाम को। तो आप हमारे चैनल को सवेरा एंड शाम को डेली वॉच जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन।